हाँ हाँ हेलो नोटा काका, वो संघवी भाई का वो ऑर्डर फाइनल हो गया है, तो 50 एलसीडी आज ही भिजवा देना। हाँ हाँ मोबाइल से बात कर रहा हूँ। क्यों? अरे भाई नेटवर्क बराबर है, वो मेरी आवाज कट रही है। अरे वो पंचायत छोड़ो ना भाई, मैं आता हूँ दुकान, इतना काम कर दो क्या? ठीक है हाँ। हाय जेठा जी। बबीता जी क्या हुआ आपको? गुटखा खाना शुरू किया है? तो फिर ऐसे क्यों अटक अटक के बात कर रहे हो? वो अचानक हिचकी शुरू हो गई ये उसकी वजह से वो ऐसा हो रहा है। इसका मतलब आपको कोई अपना बहुत याद कर रहा है? अरे बबीता जी, जब आप सामने हो तो मुझे और कौन याद करेगा। गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स गेम एक बहुत ही एक्साइटिंग बिजनेस गेम है। अब भी डाउनलोड कीजिए, प्ले स्टोर और ऐप स्टोर दोनों पे उपलब्ध है।